किया जाएगा। ये सारी चीज़ों हम कर रहे हैं। वेपन भी छीना जा रहा है। बिल्कुल रेलवे स्टेशन काजीगुंड से हम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, जहां पर आज सिक्योरिटी फोर्स की डिप्लॉयड मॉकड्रिल किया जा रहा है, ताकि जो एंटी मिलिटेंसी ऑपरेशन है उसको किस तरह अंजाम तक पहुंचाया जाए। ये बिल्कुल तस्वीर है उसी के लिए। All safe,